यो वर्चुअल कैसे सब लोग वेलकम टू माय गेमिंग चैनल। सो गाइस आज हम करने वाले सिंगल यूएसपी का चैलेंज, वो भी कस्टम में 4 राउंड का ओनली यूएसपी पिस्टल चैलेंज है। जो जीतेगा वो उस बंदे को डेयर देगा, ठीक है भाई। ट्रूथ एंड डेयर देगा, वो बंदा ये सिलेक्ट करेगा ट्रूथ या डेयर। ओके भाई, कस्टम क्रिएट करते हैं और चलते हैं फिर आगे। क्रिएट हो रहा है, कंफर्म करते हैं, पासवर्ड डालते हैं, चलते हैं फिर आगे की तरफ। देखते हैं हम जीतेंगे या हार जाएगा भाई। लग तो नहीं रहा हम जीतेंगे, पूरी गारंटी आई जीतने की नहीं। ये थोड़ा प्रो बंदा है हमारे लिए। आ चुके हम गेम में, देखते हैं आगे क्या होगा, हम जीतेंगे या हार जाएंगे। ओनली यूएसपी है वैसे हम पे पास थोड़ा ये मोटबाजी। यूएसपी तो है ही, ग्लू ले रहे थोड़ी सी, एक ग्लू है। तो इस राउंड स्टार्ट होने में बस थोड़ा सा टाइम है। 7 6 5 4 3 2 1 स्टार्ट। आ गए हैं, दीवार में टक गया क्या? आ चुके हैं हम मैदान में चंक के। देखते हैं क्या होगा, हम जीतेंगे या हार जाएंगे, देखते हैं। सो गाइस ये तेरी की भाई हेडर दे दी मैंने उसकी पहली राउंड में, बूस्टी भर दी। वही ना G18 क्यों ली थी भाई? मैं अभी ना गेम बैक कर लूँगा, इन्हें गल ली तो अगले राउंड में लिटरली भाई, सही में मैं गेम बैक कर लूँगा ना, मैं इससे अपनी गिल्ड से भी निकाल दूँगा। सो गाइस मैंने एक न्यू गिल्ड बनाई है आज ही, जिसको मेरी गिल्ड में आना आ सकता है और जिसको नहीं आना है वो नहीं आए। ओके गाइस देखते हैं क्या होगा, हम जीतेंगे या हार जाएंगे। आगे चलते ही जा रहा हूँ बस। हाँ यहाँ पे लो, नहीं टोकन ले लो 300। ओह शिट, मैं तो टोकन वेस्ट ही नहीं करे, दिमाग से निकल गई गाइस। ये रहा मार मार मार। ओह नेट टूट गया क्या? मारते नहीं, चल अब मार मार मार। एक हेड तो इस तरह उड़ गई, 2 हेड के साथ क्लियर। इसमें भी हेड के साथ मैंने मार डाला है, थोड़ी सी HP बढ़ा लो। देखते हैं क्या होता है, हम जीतेंगे या हार जाएंगे गाइस। हाँ ग्लू ले लिया मैंने, और देखते हैं क्या होता है। साथ ही साथ अब मज़ा आ रहा भाई मेरे को मारने में, लिटरली भाई। बोलो कि इतना ज़्यादा बढ़िया खेल रहा है वो बंदा। मैं क्या बोल दिया था यार स्टार्टिंग में, मेरे को लगा थोड़ी प्रोपंतिया होगी, यहाँ पे तो ये नूपंतिया करके दिख रहा है। चलो एक मेरे को लग रहा है सामने वाले घर पे ही होगा, तो वहीं पे चलो थोड़ी ऊपर फायर करते हैं। वो क्या बताओ, वो नहीं है, मैं अंदर जाने नहीं वाला, टाइम वेस्ट होगा। चलो इधर ही चलते हैं, लूट बॉक्स लूटते हैं। क्या होगा वैसे गन? अबे यार ये डब्ल्यू उसी टाइम मिलती है जिस टाइम ओनली। और अगला मैं जो अगली वीडियो आएगी उसमें आप डिसाइड करना मेरे को क्या करना चाहिए या कौन सा चैलेंज करना चाहिए। आप कमेंट में बता देना इस वीडियो के या दूसरी वीडियो मैंने जो पुरानी वीडियो होगी है 1 दिन पहले उसके अंदर। देखते हैं, जोन में चले जाऊँगा क्या मैं? नहीं अबे डैमेज कैसे? ओ तेरे की वो कोई और था पीछे ही है मेरे। थोड़ा अंदर चलता हूँ, अंदर जाके वो मैडी मान लेंगे। नहीं रश करते सीधी बात, मैडी नहीं मारते। HP वाली ग्लू लगा दो भाई, मैं इसको बैठ के मार नहीं सकता। यार ये वाला राउंड गया मेरे को लग रहा है। मार दिया ऑलमोस्ट। अरे हेड नहीं लग रहा यार, क्या हेड तो लग चुका। ये फ़ोन कैसे उल्टा हो गया भाई? आ गया, चलो सीधा हो गया। बस एंड में हम देखते हैं भाई क्या होगा। USB 3 ग्लूवॉल है, सब कुछ वैश मैक्स कर लेते। नहीं हुआ है, हेलमेट नहीं हुआ। देख लाइव डैमेज 2 पे के अंदर, उसका 411 मेरे ख्याल से, और मेरा 581 था। जीतूंगा तो भाई मैं मैच देख लेना, हो सकता है वो जीत जाए, मेरे को डेढ़ लूँगा। मैंने तो डेढ़ में डिसाइड कर रखा है इसको क्या देना है। मैं डेढ़ में दूंगा अपनी गोल्ड 4 की रैंक को माइनस कर जितने का हो सके।
पता नहीं वो कितने का माइनस लगाएगा, देखते हैं। उससे एंड पूछूंगा ग्रुप में जाके यार माइनस कितने का लगा। 8 का डैमेज दे दिया इसके अंदर। आगे चल आगे चल। इधर ग्लू लगा लूँगा। ये ले ग्लू लगाऊँ क्या? ठंडी रुका गया। तेरे की मैडी मारने का टाइम दे इनने, यही गलती करी है इनने। मैं जीतूंगा भाई ये राउंड, नहीं करूँगा क्योंकि मैंने मैडी मार ली। उसकी डैमेज HP कम है, उन्हें मैडी नहीं मारी। बस मैं जीत गया भाई, समझ लो। बस 1-2 गोली का होगा ये। गया वो तेजी की क्या कर रहा है बे? ओह शिट ने बढ़िया डैमेज दे दिया। राउंड 100 HP पे मार दिया लिटरली। 7 HP पे मैच पॉइंट स्टार्ट है ओनली पिस्टल चैलेंज का। मैं जीतूंगा, ऑलवेज सी बात है। और क्या लूँ? बस MP5 ले नहीं सकते हैं, है क्या टोकन? पर ओनली पिस्टल चैलेंज था ना, है ऐसा। लेट वेट के स्टार्ट करते हैं मैच। देखते हैं क्या होगा, हम जीतेंगे हारेंगे इस वीडियो के अंदर। लग तो नहीं रहा वो जीतेगा, मुझको लग रहा है मैं जीतूंगा। देखते हैं मैच राउंड पॉइंट है, आखिरी फाइनल राउंड है, यही डिसाइड करेगा या तो मैं जीतूंगा या तो उसको शायद 2 राउंड। तो मैं ही जीतूंगा, ऐसे ऑलवेज सी बात है भाई, पूरी गारंटी दे रहा हूँ। वो कौन बन के वो लोट बुक्स लूट के भाई मैं प्रो ले नहीं सकता यार। शिट हाथ में नहीं, चीटिंग हो जाएगी, मैं हार जाऊंगा आज। और मेरा होन स्कोर नहीं है वैसे BR रैंक के अंदर। और अब अगला चैलेंज बता ही देना आप। ऑलमोस्ट ये गया। इसी के साथ विनर डिनर चिकन के साथ ये यहाँ पे थोड़ा शॉप मार दे रहे इमोट का, क्योंकि उनने तो हीरो का इमोट कभी देखा नहीं, क्योंकि न्यू आईडी ना भाई, क्योंकि इसकी ओल्ड आईडी डिलीट हो गई थी इसलिए। एलिमिनेट 4 एसिडिटी 0। डैमेज भी अच्छा ही खासा दिया गाइस मैंने। चलो भाई चलते हैं अब उसके पास। चलो भाई ग्रुप में से निकलते हैं, उनने तो कर दिया है, देखते क्या हुआ। इसको रिक्वेस्ट भेजते हैं।
और भाई जिसको मेरी गिल्ड में आना है वो आ सकता है। ये मैं गिल्ड लीडर हूँ, इसको ई लीडर बनाऊंगा भाई मैं सही में। देखो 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 मैंने इसे ई लीडर बना दिया है। मैं चाहती हूँ इसे गिल्ड तक ही कभी कर सकता हूँ, पर करूँगा नहीं। चलो जल्दी से हटा, इसे ई लीडर बना है, ये बन गया होगा, छोड़ो बड़े। सो ये है मेरे गिल्ड का युवा, नाम है इसका 1I2S है। इनने नेम चेंज कर लिया नहीं है और मेरा नाम है TP पावर। ये मेरी ये गिल्ड है, ये हाईएस्ट BR रैंक वाला बंदा है। मैं इतनी भी रैंक पुश नहीं करता, उल्टा तो होन स्कोर डाउन भी है, इसलिए चलो उसको अब इंस्पेक्ट करके देखते हैं। चलो भाई। Free Fire India is set in a virtual world. Free Fire तो भाई मैंने इसे इंस्पेक्ट करना चालू कर दिया है, देखते हैं क्या होगा इसमें। इसका एक किल भी है बढ़िया, 41 अलाइव है, एक किल है इसका। ये बी में शक्ति पे उतर रहा था स्टार्टिंग में भी, मेरे मुताबिक यहीं पे क्यों उतर रहा है, मेरे को क्या पता कहाँ उतर रहा था भाई।
क्योंकि मैंने ये इससे थोड़ा सा स्किप करा है। देखते हैं क्या होगा, क्योंकि इसमें थोड़ा श्योर हो गया था। ये यहाँ पे उतरा, देखते क्या होता है। ये नीचे जाएगा, इसे एक बंदा डैमेज देगा भी या नहीं। ऊपर से डैमेज आ गया है, नीचे वो ये लो, पिल गया। चलो एक क्विट करते हैं। और भाई करते हैं वीडियो को एंड। आपका वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करना। मेरा न्यू चैनल है, तो बाय बाय।